সাধারণদের নিয়েই নিরাপত্তায় জোর দিতে উদ্যোগী আরপিএফ এবার শুধু রেলের নিরাপত্তারক্ষী নয় এবার নজরদারি চালাবে রেলের সঙ্গে যারা অতপ্রতভাবে জড়িত সেই সমস্ত সাধারণ মানুষেরা এমনটাই ইঙ্গিত দিলেন আর আধিকারিক সোমবার এনজিপি স্টেশন হকার কুলি ট্যাক্সি অ্যাসোসিয়েশন আইআরসিটিসি সহ বিভিন্ন সরকারি বেসরকারি দপ্তরগুলির সঙ্গে এক একপ্রস্ত বৈঠক সারেন রেলের নিরাপত্তার দায়িত্বে থাকা আরপিএফ আধিকারিকেরা মূলত পনেরোই আগস্ট দেশের স্বাধীনতা দিবসের প্রাককালে জঙ্গি নাশকতা রুখতে উত্তরপূর্ব ভারতের সর্ববৃহৎ ও গুরুত্বপূর্ণ এনজিপি স্টেশনকে নিরাপত্তার চাদরে মরিয়ে ফেলা হয় রক্ষী সহ ডগ কোয়াজ লাগাতার এই নজরদারিতে অংশ নেয় তবে সম্প্রতি পার্শ্ববর্তী বাংলাদেশে অস্থিরতার ছড়ানোই একটু বাড়তি নজরদারি চালাবে রেল দপ্তর তবে এবার সাধারণের সাহায্য নিয়ে এই কাজটি করতে চান তারা সেই কারণে রেলের সঙ্গে যারা স্বল্প বিস্তর জড়িত তাদেরকেও এই নিরাপত্তার দায়িত্ব দেওয়া হয় এদিনের বৈঠকে স্টেশন চত্বরে কি কি করণীয় কি কি খামতি রয়েছে সেই সমস্ত কিছুর ওপর সকলের সঙ্গে আলোচনা সারেন আর পি এর অ্যাসিস্ট্যান্ট সিকিউরিটি কমিশনার রজত কন্ডগির ও আইপিএফ সোয়েব আলম খান বৈঠক শেষে সিকিউরিটি কমিশনার রজত কুণ্ডগির তিনি জানান রেলের নিরাপত্তা জোরদার করতে ও সকলের সঙ্গে সুসম্পর্ক গড়ে তুলতেই এই উদ্যোগ গ্রহণ করা হয়েছে তিনি জানান নিরাপত্তা রক্ষীর পাশাপাশি যদি সাধারণ মানুষও বিষয়টি নজরদারি করে তাহলে নাশকতার ছক সম্পূর্ণভাবে বাঞ্চাল করা যাবে ব্যুরো রিপোর্ট নিউজ টুডে ইন্ডিয়া আজকে তারিখ तारीख में हमने कोऑर्डिनेशन मीटिंग रखा था जो रेल के सारे हैं और सारे स्टेक को एक जगह पर बुलाकर हम कुछ ब्रीफिंग करवाना चाह रहे थे उसके अंदर जैसे 15 अगस्त जो है ये काफी एक बड़ा त्योहार होता है भारत के लिए तो इसी के चलते स्टेशन प्रिमासेस के अंदर कोई भी दुर्घटना ना हो इसके चलते हमने कुछ एक्शंस लेने चाहिए और प्रिवेंटिव मेजर्स लेने चाहिए उसी के लिए सभी को ब्रीफ कराया गया था और इसी समय पर जैसे कोई अगर अनजान व्यक्ति हो या अनजान सामान हो सस्पेक्टेड कुछ भी कोई इवेंट हो तो उसे जल्दी से जल्दी आरपीएफ को अवगत कराया जाए इसी के बारे में सबको ब्रीफ किया गया और इसी के चलते फिर बाकी भी अगर किसी को कोई समस्या हो आरपीएफ से जीआरपी से संबंधित तो वो शेयर करने के लिए एक हमने एक आ, स्टेज या फिर एक प्लेटफॉर्म देने के चलते एक कोऑर्डिनेशन मीटिंग आयोजित किया गया था सर आम जनता को लिए क्या मैसेज देना चाहिए आम जनता के लिए जैसे अभी आरपीएफ काफी कोशिश कर रहा है कि पैसेंजर अवेयरनेस के चलते हम एक बड़ा कैंपेन चला रहे हैं जिसके अंदर हम चाहते हैं कि सारे जो पैसेंजर्स है और फिर सारा नॉर्मल पब्लिक भी जो है जो रेल से संबंधित है कि ये थोड़ा सा अलर्ट रहे विजिलेंट रहे और आ, अपना जैसे जो भी ट्रैवल करता है तो उस समय पर कुछ प्रिकॉशंस ले जैसे कि अगर आप ट्रेन में ट्रैवल कर रहे हैं तो आपका जिम्मेदारी बनता है कि आप अपने जो भी बिलोंगिंग्स है जैसे फोन हो गया सामान हो गया इसका थोड़ा सा ध्यान रखें ताकि कोई भी दुर्घटना ना हो और जैसे चलती हुई ट्रेन है तो उसमें ना चढ़े और फिर स्टेशन क्रोमैसेज के अंदर भी अगर उन्हें लगता है कि कुछ सस्पेक्टेड सी सामान है कोई व्यक्ति है और उन्हें लग रहा है कि कोई दुर्घटना हो सकती है तो इसके ऊपर नजर रखे और उसे तुरंत से तुरंत आरपीएफ को या फिर जीआरपी को अवगत करा को में सिक्योरिटी बहुत दिखा रहा है अभी तक दिखा रहा है स्कैनर मशीन खराब है बहुत दिन से इसके बारे में क्या बोले नहीं सिक्योरिटी तो जैसे सिक्योरिटी काफी तरह की होती है टेक्नोलॉजिकल सिक्योरिटी होती है एक मैन पावर से रिलेटेड सिक्योरिटी होती है तो आरपीएफ जो है वो काफी कोशिश करता है कि सारी सिक्योरिटी हमेशा टॉप नॉच रहे और जो बात हुई कि गैजेट्स की और इक्विपमेंट्स की तो वो अभी आरपीएफ से प्रोक्योर करा रहा है और आते समय में आपको एक मॉडर्न सिक्योरिटी का जो कॉन्सेप्ट है वो एनजीपी स्टेशन की खराब है बहुत दिन इसके नहीं, नहीं अभी स्टेशन अंडर रीडेवलपमेंट है तो जैसे ही स्टेशन का थोड़ा सा स्ट्रक्चर ठीक हो जाएगा उस हिसाब से फिर सिक्योरिटी और उसके जो गैजेट्स है स्कैनर मशीन हो गया एच एच एम डी हो गया डी एफ एम डी हो गया ये सारे जो गैजेट्स है ये भी इंस्टॉल किए जाएंगे हाल ही में जो बांग्लादेश में जो परिस्थिति है उसके लिए कि ये सब सोच ज्यादा तो है। नहीं वो तो चलिए एक वन ऑफ दी फैक्टर्स है जो सिक्योरिटी रिस्क जिससे बनता है तो लेकिन अभी जो हम ये कोऑर्डिनेशन मीटिंग जो आयोजित किया गया था ये इंडिपेंडेंस डे के चलते किया गया